हेलो यूट्यूब एंड वेलकम टू टेक्निकल अलाइव यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है जुनेद अहमद और आप देख रहे हैं टेक्निकल अलाइव यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो अपलोड करने का सही और परफेक्ट तरीका क्या है। अगर आप इस वीडियो को देखकर स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो अपलोड करते हैं तो मेरी गारंटी है कि आपकी वो वीडियो ट्रेंडिंग में जाएगी, फॉर यू में जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा आपको व्यूज़ भी आएंगे स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर। तो स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो अपलोड करने के सही तरीके को जानने के लिए आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, कहीं से भी वीडियो को स्किप या फॉरवर्ड नहीं करना। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन के बटन को दबाकर आल पर सिलेक्ट कर लें ताकि हमारे आने वाली हर नई इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो बिना टाइम ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका आप दोस्तों को बताने के लिए मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। और स्टेप नंबर 1 है कि आपने अपने मोबाइल में स्नैक वीडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपने प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड एल्बम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आपने वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करके कोई एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जो कि 60 सेकेंड या 60 सेकेंड से कम की हो। तो उसे वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद आपने नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होता है। अब यहाँ पर आप कुछ कटिंग करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अगर आपको कटिंग नहीं करना तो आपने गुड के निशान पर क्लिक करना है और फिर आगे नेक्स्ट कर देना है। जैसा कि यहाँ पर मैं गुड करता हूँ और गुड करने के बाद समंदर था। नेक्स्ट करने के बाद ये आपको नेक्स्ट प्रोसेस के ऊपर ले आएगा। अब यहाँ पर आपने अपनी वीडियो का एक टाइटल लाजमी देना है। टाइटल क्या देना है? फॉर एग्जांपल आपकी किस कैटेगरी की वीडियो है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर टाइटल वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो मेरी पोइट्री है सैड पोइट्री, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ सैड शायरी। तो यहाँ पर सैड शायरी लिखने के बाद अब आगे आपने हैशटैग लगाने हैं। हैशटैग कौन से लगाने हैं? अपनी वीडियो से रिलेटेड ही लगाने हैं, कोई और हैशटैग नहीं लगाना। फॉर एग्जांपल हैशटैग मैं लिख देता हूँ सैड पोइट्री। तो यहाँ पर सैड पोइट्री लिखने के बाद अब यहाँ पर कोई हैशटैग होगा तो वर्किंग में वो यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि ये हैशटैग है सैड पोइट्री का। अब यहाँ पर मैं हैशटैग लगा देता हूँ, सॉरी यहाँ पर अब मैं हैशटैग लगा देता हूँ हैशटैग पोइट्री PO। देखते हैं कि यहाँ पर कोई हैशटैग है। तो यहाँ पर पोइट्री का कोई हैशटैग होगा तो हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पोइट्री का हैशटैग है, इसे हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद अगला हैशटैग लगाएंगे कि उर्दू पोइट्री। अब उर्दू पोइट्री का यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे पास कोई हैशटैग हुआ तो यहाँ पर आ जाएगा। उर्दू पोइट्री का कोई हैशटैग नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम स्पेस दे के देखते हैं उर्दू पोइट्री। तो उर्दू पोइट्री का कोई हैशटैग होगा तो वो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर अभी कोई ऐसा हैशटैग उर्दू पोइट्री का नहीं आया तो हम यहाँ पर अपना ही हैशटैग क्रिएट कर लेते हैं। उर्दू पोइट्री का ये हैशटैग आ गया। तो इस तरह से आपने इन हैशटैग को यूज़ करना है। तो मैं अपने तमाम हैशटैग को यहाँ पर मेंशन कर लेता हूँ। तो तमाम तर हैशटैग लगाने के बाद आपने यहाँ पर शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये आपकी पोस्ट जो है वो शेयरिंग में चली जाएगी, यानी कि अपलोड होने लग जाएगी और आपकी पोस्ट जो है वो यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। उसके बाद आपने स्नैक वीडियो एप्लीकेशन को यहाँ पर बंद कर देना है। इतना सा काम है कि स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या था वही मैंने आपको बताया। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।